बचपन की। डैडी कहते थे खोटा सिक्का चलेगा नहीं। मम्मी प्यार से खिलाती दाल चावल और दही। माँ के हाथों का वो जादू 5 स्टार में नहीं। मर मर के मिली कॉलेज डिग्री। मेरी जॉब एक ट्रेजेडी अशोक सैलरी। एक लड़की मिली थी वो भी डंप कर गई। डंप होने को बैठा हूँ कोई मिले तो सही। ओ बंदा सीता रब दा मैं डिट्टो तेरे